वाओ, कितने ढेर सारे खिलौने हैं। और ये भैया कौन बैठा है गाड़ी पर? ये तो फाइज है और ये गाड़ी चला रहे हैं भाई साहब। ओ वाह यार, ये तो बहुत ही दे दनादन गाड़ी चलाते हैं। बढ़िया भाई बढ़िया। ये किसने लगाई है गाड़ी? ओम फो। ओ भाई, ये तो गिर गए। और ये देखें, चलाओ चलाओ। ओ वाह, ओ भाई ये तो बहुत तेज चला रहे हैं भैया। तुम तो भैया के आप अपने एक्सीडेंट कर दोगे क्या? ओ, ओ, चलो भाई, बहुत ही बढ़िया। ये तो तेरी भाई, ये इतने ढेर सारे खिलौने कहाँ से लेकर आए हो? नुमाइश में से। नुमाइश में से लेकर आए हो? हाँ। यार आज छोड़ के भी चला लेते हो? हाँ, अभी दिखाते हैं। ओ बढ़िया भाई, ये तो बहुत ही बढ़िया बना रहे हो भाई। चल नहीं रही। ये कौन सी गाड़ी है भाई? ये कौन सी गाड़ी है? स्कूल वैन है ये। सीधी कर दिखाना है स्कूल वैन को। वाह, खराब हो गई। ठीक करो इसे, ठीक करो, जल्दी ठीक करो। इसको ठीक कर दो। हैं? अच्छा। ओ वाह, क्या कौन सा गाना? और दिल न लिया तो बोलो न बोलो क्या किया। वाह यार, क्या गाड़ी चलाते हो यार, तुम तो मस्त हो लोग। अरे ये गाड़ी हमको बेचे हुए क्या? कितने की? 1200 रुपए की। 1200 की। और कौन कौन सी गाड़ियां हैं? वाह, ये ट्रक है। ट्रक कितने का मिलेगा? ट्रक कितने का मिलेगा ये? ओ वाह यार, ये तो बहुत ही बढ़िया ट्रक है। ये कितने का मिलेगा? ये 100 का। ये 100 का मिलेगा। ये वाला हटाओ, ब्लैक वाला दिखाओ। ये कितने का मिलेगा? ये भी 100 का। इसे हटाओ, दूसरा वाला दिखाओ। टैक्सी। टैक्सी है पेड़। टैक्सी। पेड़ कितने का मिलेगा ये? पेड़ मिलेगा 1000 का। 1000 रुपए का। हाँ। चलो इसे हटाओ, टैक्सी दिखाओ। टैक्सी की रहेगी। और ये जो चला रहे हैं भाई साहब, ये कितने का मिलेगा? ये हाथी गाड़ी है। 10 लाख का मिलेगा ये। ओम पो, इसकी तो बहुत कीमत है भाई। और ये स्कूल वैन? स्कूल वैन ये 10 रुपए की। स्कूल वैन 10 रुपए की मिलेगी। एम्बुलेंस? एम्बुलेंस 20 रुपए की। एम्बुलेंस 20 रुपए की मिलेगी। वाह, इसको तो हमें से ले। और ट्रैक्टर। और ये टैक्सी बहुत प्यारी है। और ये ट्रैक्टर कैसे टूट गया भाई? ट्रैक्टर का एक्सीडेंट हो गया था। ट्रैक्टर का एक्सीडेंट हो गया था। ये ओ हमारे भाई, ट्रक ने कर दिया था। इस ट्रक को भी उखेड़ दिया तुमने। अभी जोड़ देंगे। और ये भाई, ये ट्रैक्टर चल रहे हैं भाई। ओ वाह यार, ये तो बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर है। ये तो बहुत ही बढ़िया तो चल रहा है। गाइस, हमने जोड़ दिया से। जुड़ गई। ये फिर टूट गई। अरे इसका ही है। ये क्या है? सिक्का। हमारे सिक्का नाम। इंडियन है इसका, इंडियन। ये तो बहुत ही प्यारी ट्रक ब्रैक ब्रैक बहुत बढ़िया गाड़ी है भाई। ओ वाह यार, ये तो बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर है आपके। इतने ढेर सारे खिलौने लेकर कहाँ से आते हो? ये मेले में से लेके आते हैं हम। मेले में से? हाँ। ये वाले ट्रैक्टर में गए थे देख के। अच्छा भाई, ट्रैक्टर पे गए थे यार। ये तो बहुत ही प्यारे लग रहा है भाई हमें तो। हाँ, बहुत प्यारा है। और ये ट्रेन का क्या हाल कर दिया तुमने? ट्रेन की छत कहाँ गई? ट्रेन की छत उड़ गई। ट्रेन की छत उड़ गई। हाँ। और ये ट्रैक्टर और ये गाड़ी, वाह। और ये भाई बहुत ही मस्त लग रहा है भाई। तो चलो इनसे कह दो कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। चैनल को सब्सक्राइब
अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और हमारे ट्रैक्टर तो देखते जाओ गाइस। ट्रैक्टर भाई दिखाओ, ये ट्रैक्टर दिखाओ अपना, चलो। वाह यार, ये तो बहुत ही प्यारी ट्रेन है भाई। ये तो ट्रेन का भाई बहुत ही मस्त लग रहा है भाई। इस ट्रेन को तो भाई बहुत ही मस्त ये सामने से दिखती है। ये वाले विराट कोहली खेलता ये है बॉल है बॉल भाई, से। विराट कोहली खेलता है इस बॉल से। और ये फट गई है हाँ। यहाँ से। ट्रैक्टर वाली ट्रेन आ गई भाई, ट्रैक्टर वाली ट्रेन आ गई। ये खड़ी है भाई ट्रैक्टर वाली ट्रेन। चलो भाई अब चलते हैं। बहुत देर, अब अगली वीडियो में मिलेंगे आपको एक नए खिलौने के साथ। चंदौसी से लेकर आएंगे खिलौने, बस ठीक है। और आप बहुत सारे लेकर आएंगे।